भोजन की बारी में कुछ रोचक बात है। नंबर 1, शहद के रोजाना सेवन से शरीर की रोग प्रतिरोधक क्षमता बेहतर होती है। परिणाम स्वरूप हमारे शरीर की रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ती है। नंबर 2, शहद वजन घटाने में मदद करता है। रोज सुबह 1 गिलास गर्म पानी में 1 चम्मच शहद के साथ 1 गिलास हल्दी मिलाकर पीने से हमारी पाचन शक्ति बढ़ती है और परिणाम स्वरूप भोजन की कैलोरी जल्दी कम हो जाती है। नंबर 3, जिन लोगों को काली खांसी की समस्या है उन्हें रोजाना 1 चम्मच अदरक के रस में 1 चम्मच शहद मिलाकर सेवन करना चाहिए। जल्द स्वस्थ हो जाओ।